Welcome students. Now, as I promised you that I'll be coming, I will be telling you some examples and applications of controlled entry control loops, or rather the loops. Here I am. In this video of mine, I'm going to tell you the different applications of entry control loop. If you can recall, in my previous video I told you that there are two kinds of loop, entry control and exit control. इस वीडियो में आप देखोगे कि हम एंट्री कंट्रोल लूप्स को कैसे अप्लाई कर सकते हैं फॉर डिफरेंट सॉल्यूशंस या फॉर डिफरेंट प्रॉब्लम्स. सो हियर इज द एप्लीकेशंस ऑफ एंट्री कंट्रोल लूप. सबसे पहले मैंने एक एग्जांपल लिया है फर्स्ट 10 नेचुरल नंबर्स का. स्टूडेंट्स, आई फील इससे इजी कोई भी टॉपिक नहीं हो सकता या इससे कोई भी इजी क्वेश्चन नहीं हो सकता जो आपको ये समझा सके कि हाउ डज अ लूप वर्क और हाउ डज अ व्हाइल लूप वर्क. इफ यू कैन रिकॉल, व्हाइल एंड फॉर दे आर द एग्जांपल्स ऑफ एंट्री कंट्रोल्ड. तो मैंने व्हाइल लूप से इस प्रोग्राम को किया है एंड द लैंग्वेज इज सी प्लस प्लस. सी प्लस प्लस रिक्वायर्स दैट वी शुड हैव टू, दीज आर द हेडर फाइल्स, iostream.h एंड stdio.h. And after that, we do have a main function, which is the controlling part of the program, or the controlling body of the program. Then I have taken a variable n whose initial value is 1. Then if you can see that I have applied a condition in the while, and I have said while n remains less than 11, which clearly says ki jab tak n ki value 11 se kam rehti hai tab tak karna kya hai. We have to print the value of n. Those who are familiar with the C++, they can understand the cout is a statement to display. So it displays the value of n, and after displaying the current value of n, it is increasing the value of n. If you can recall my previous video, I told you there are three basic needs of a loop, that is the first value, the last value and the initial value. Or yahan pe this is the initial value, this is the last value and this is the jump value. To ye teen values hamari clearly isme dikh rahi hain. Once again I repeat, this is the first value, this is the last value and this is the jump value. So this is how this loop is able to display the first 10 natural numbers. Now, for sake of convenience, I have shown you the dry run of the program. मैंने एक वेरिएबल n लिया था जिसकी वैल्यूज के हिसाब से इटरेशन कितने होंगे और क्या क्या एक्शंस होंगे ये दिख रहा है. जब n की वैल्यू 1 है, कंडीशन ट्रू मिलती है और इट प्रिंट्स द वैल्यू 1, दैट इज द फर्स्ट नेचुरल नंबर. सेकेंड इटरेशन में n बराबर n प्लस 1, इस स्टेटमेंट से n की वैल्यू इट बिकम्स 2. And it prints the value 2 on the screen. Then in the third iteration, the value of variable n becomes 3 and it prints 3. Likewise, because of n barabar n plus 1, it keeps on working. And if you can see the last one, 10th iteration mein n ki value 10 hoti hai, and it goes back and it checks, is the value of n less than 11? I think it is less than 11, so it continues aur ye loop ka kaam karta hai. उसके बाद n बराबर n प्लस 1 से n की वैल्यू 11 करता है, वेयर इट फाइंड्स दैट द कंडीशन हैज बिकम फॉल्स एंड द लूप गेट्स टर्मिनेटेड. दिस इज हाउ यू कैन सी यू आर गेटिंग द फर्स्ट 10 नेचुरल नंबर्स ऑन द स्क्रीन. फॉर सेक ऑफ योर कन्वीनियंस स्टूडेंट्स, मैंने एक एग्जाम्पल जावा को भी लेके किया है. The same program, the same question, we have to print first 10 natural numbers, लेकिन आपकी language change हो गई है, language Java है. मगर मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, if you can see, मैंने यहाँ पे for loop लिया है, but those who are familiar with both the languages, they can understand कि हमारा जो main conceptual part है, this remains the same. I have taken a variable i, और मैंने for में कहा है कि इसकी initial value 1 होगी. उसका कंडीशन मैंने क्या दिया है, तब तक करना है जब तक आई की वैल्यू लेस देन इक्वल्स टू 10 रहती है, और हर स्टेप के बाद आई की वैल्यू एक से इंक्रीज हो जानी चाहिए, दैट इज आई बराबर आई प्लस 1. दिस इज आई प्लस प्लस. मैं अपने किसी एक वीडियो में ये पोस्ट इंक्रीमेंट एंड प्री इंक्रीमेंट को भी डिस्क्राइब करूंगी. और सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट एलन इज वन ऑफ द बिल्ट इन फंक्शन ऑफ जावा, विच इज बेसिकली यूज टू डिस्प्ले द वैल्यू. तो यहाँ हम आई की वैल्यू डिस्प्ले कर रहे हैं.
इफ यू कैन रिकॉल, इफ यू कैन कनेक्ट योर सेल्फ विद द प्रीवियस ड्राई रन, यू कैन अंडरस्टैंड कि दिस प्रोग्राम इज एक्चुअली एबल टू डिस्प्ले द फर्स्ट 10 नेचुरल नंबर्स यूजिंग द फॉर लूप. अगेन मैंने इसका भी ड्राई रन देने की कोशिश की बिकॉज लैंग्वेज मैंने चेंज कर दी थी, तो आई थॉट कि स्टूडेंट्स को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए. तो आप देख सकते हो कि फर्स्ट इटरेशन में व्हेन द वैल्यू ऑफ आई इज इक्वल्स टू 1, व्हाट डज इट फाइंड? दैट द कंडीशन ऑफ द लूप इज ट्रू, और ये लूप को एग्जीक्यूट करता है. एंड लूप के एग्जीक्यूशन पे ये क्या करता है, 1 प्रिंट करता है. एंड बिकॉज ऑफ आई प्लस प्लस ये क्या करेगा, आई की वैल्यू को 2 करेगा, और आई की वैल्यू जब 2 करेगा तो अगेन इट गोज एंड चेक्स वेदर द कंडीशन इज ट्रू और नॉट. इट फाइंड्स दैट द कंडीशन ऑफ द लूप इज स्टिल ट्रू, लूप को एग्जीक्यूट करता है और फिर से आई कोई वैल्यू प्रिंट करता है. ये जो प्रोसेस है ये कंटिन्यूड रहता है तब तक जब तक आई की वैल्यू 10 रहती है. बट द मोमेंट आई बिकम्स 11, एंड अगर आप प्रीवियस प्रोग्राम की कोडिंग याद रखते हो तो आपको दिख रहा होगा मैंने कहा था आई रिमेन्स लेस देन इक्वल्स टू 10. दैट मीन्स नाउ व्हेन आई बिकम्स 11 इट बिकम्स द कंडीशन बिकम्स फॉल्स. तो योर लूप गेट्स टर्मिनेटेड एंड यू आर नाउ आउट ऑफ द लूप. Now comes program to print table of a number using the while loop. This is the second example students, जिसमें हमें किसी number का table print करना है और हम help ले रहे हैं while loop की. इस program की requirement में हमें एक variable चाहिए number जो हम user से लेंगे, एक variable चाहिए जिसमें हम product number into counter का करेंगे, एंड एक वेरिएबल काउंट करने के लिए. बिकॉज नॉर्मली हम जब टेबल की बात करते हैं तो हमें 10 के मल्टीपल्स चाहिए होते हैं, 10 तक मल्टीपल्स चाहिए होते हैं, सॉरी. सो तीन वेरिएबल्स लेंगे, तीनों का डेटा टाइप इंटीजर हम लेंगे. यूजर से हमने नंबर डिमांड किया और उसको वेरिएबल नम में स्टोर किया. सी को मैंने 1 दिया है, दैट मीन्स इनिशियल वैल्यू मैंने पहले ही सेट कर दी है, और उसके बाद मैंने कंडीशन सेट की है कब तक करना है, जब तक सी की वैल्यू 11 से कम रहती है. दैट मीन्स वी हैव टू डू टिल सी रिमेन्स 10. द मोमेंट इट बिकम्स 11 द लूप गेट्स टर्मिनेटेड, और द लूप शुड गेट टर्मिनेटेड. लूप के अंदर जब तक कंडीशन ट्रू है क्या क्या एग्जीक्यूट होगा. एक वेरिएबल टी है विच विल बी कैलकुलेटेड या विच विल बी यू नो स्टोर्ड द स्टोरिंग द वैल्यू ऑफ द एक्सप्रेशन नम इनटू सी. तो आपने जो भी वैल्यू नम की दिया होगा उसकी मल्टीप्लीकेशन सी की करंट वैल्यू से हो जाएगा और वो आपका डिस्प्ले हो जाएगा. आफ्टर डिस्प्लेइंग वी आर अपडेटिंग द वैल्यू ऑफ सी, बिकॉज आपका सी यहाँ पे लूप को कंट्रोल कर रहा है, यही डिसाइड कर रहा है कि आपका लूप कितने टाइम काम करेगा. So we have to increase the value of c by 1. तो अगर c अभी 1 था अब 2 हो जाएगा, then 3, then 4, then 5, then 6, then 7, till 10. And the moment it becomes 11, your loop will be over. आपकी कन्वीनियंस के लिए मैंने सेम प्रोग्राम को फॉर लूप में किया है, लैंग्वेज C++ ली है. बट आप में से अगर कोई जावा में काम करना चाहता है तो देर इज इतना पार्ट मैं आपको बता दूं, दिस विल रिमेन द सेम बिकॉज द लॉजिक रिमेन्स द सेम. एक एक्सप्रेशन डिफरेंट होगा, यहाँ पे आपके पास सी आउट की जगह सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट एलन आ जाएगा, और यहाँ पे आप किसी बफर रीडर का यूज कर लोगे, दैट्स ऑल. और अगर आपकी डिमांड होगी तो मैं स्पेसिफिकली जावा के प्रोग्राम्स भी लूपिंग से करके दिखा दूंगी, दैट डिपेंड्स इफ यू नीड इट. तो मैंने सेम प्रोग्राम को फॉर लूप से किया. अगेन तीन वेरिएबल्स चाहिए थे, नम एक प्रोडक्ट स्टोर करने के लिए, काउंटर के लिए नंबर हमें यूजर से ही डिमांड करना होगा. फॉर में हमने कहा सी की वैल्यू 1 से शुरू करो, जब तक सी की वैल्यू 11 से कम रहती है यानी 10 तक हमें करना है. सी बराबर सी प्लस 1 करना है. करना क्या है, एक्सप्रेशन नम इनटू सी को टी में स्टोर करना है और टी की वैल्यू डिस्प्ले करनी है. ये चीज हमारी या ये ट्रेशन हमारे कब तक चलेंगे, जब तक सी की वैल्यू 10 नहीं हो जाती, सॉरी जब तक सी की वैल्यू 11 नहीं हो जाती, 10 तक ये कंटिन्यूड रहेगा, ये ट्रेशंस परफॉर्म करेगा. एंड द मोमेंट सी बिकम्स 11 योर लूप विल बी टर्मिनेटेड एंड यू विल बी आउट फ्रॉम द लूप. नाउ हियर कम्स द ड्राई रन ऑफ द प्रोग्राम. मैंने ये माना कि मैंने यूजर से जो नंबर डिमांड किया था वेरिएबल नम में, यूजर हैज एंटर्ड 15. तो यू कैन सी द वैल्यू ऑफ आई फर्स्ट टाइम 1 होगी, तो t is num into i से हमें एक्सप्रेशन क्या मिलेगा, 15 into 1 that is 15, ये डिस्प्ले हो जाएगा. फिर i की वैल्यू 2 होगी तो एक्सप्रेशन num into i से इट विल बी 15 into 2 30 डिस्प्ले हो जाएगा. फिर i की वैल्यू 3 होगी तो 15 into 3 that is 45 विल बी डिस्प्लेड ऑन द स्क्रीन.
then 4, it will be 15 into 4, that is 60. Likewise, jab last iteration hoga, when the value of I will be 10, it is going to display 15 into 10, that is 150. And then when the value of I is getting 11, your loop is getting terminated, kyunki loop ki condition ab false ho jayegi. Now, the next program which I am trying to tell you about, that is the factorial of a number using the while loop. Factorial ke agar hum baat karte hain, to factorial is somehow the multiplication or the cumulative product of the number with its preceding numbers till 1. To isko bhi maine bhi C++ mein hi kiya hai. I have taken two वेरिएबल मैंने लिए, एक नंबर के लिए नम लिया है और फैक्टोरियल की वैल्यू को स्टोर करने के लिए एफ लिया है, क्योंकि हमें प्रोडक्ट अपने अंदर स्टोर कराना है तो हम सेफर साइड में 1 से इनिशियलाइज करेंगे. यूजर से नंबर डिमांड किया नम वेरिएबल में और कंडीशन दे दी जब तक नम की वैल्यू 0 से ज़्यादा रहती है. द रीज़न इज फैक्टोरियल ऑफ 5 इज समथिंग लाइक 5 इंटू 4 इंटू 3 इंटू 2 इंटू 1. तो हम बैकवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, इसका मतलब हमें नंबर को एक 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 से कम करना है, बट हमें 0 पे नहीं पहुँचना है. इसलिए हमने कंडीशन दिया टिल नम रिमेन्स मोर देन 0. वट आई हैव गिवन इज एफ इन टू नम. तो एफ की प्रीवियस वैल्यू में नम की करंट वैल्यू मल्टीप्लाई होगी और करंट वैल्यू एफ की मिल जाएगी. After this expression हम num को -1 कर देंगे and finally जब हम loop से बाहर आएंगे we will display the value of f which will be indicating the factorial value. The same program I have done for using the for loop. अगेन मैंने यहाँ पे यूजर से एक नंबर लिया नम में और अगर आप ध्यान से देखोगे फॉर का जो इनिशियलाइजेशन वाला पार्ट है मैंने उसको ब्लैंक छोड़ा है और इनिशियलाइजेशन वाले पार्ट को ब्लैंक छोड़ने के बाद मैंने कहा है तो मुझे कब तक करना है जब तक नम ग्रेटर देन 0 रहता है एंड नम इज नम माइनस 1. लाइकवाइज इस बॉडी ऑफ द लूप में सिर्फ एक ही एक्सप्रेशन रह जाता है, दैट इज एफ इन टू नम. जो मैंने अभी बताया पुरानी वैल्यू एफ की नई वैल्यू नम की मल्टीप्लाई होकर नई वैल्यू एफ की देगी और आप जब इस लूप से बाहर आओगे तब जो फाइनल वैल्यू एफ की होगी दैट विल बी योर फाइनल आंसर. आई होप मैंने आपको ड्राई रन भी शो किया होगा. तो अगर मैंने नंबर 6 दिया है तो क्या क्या चेंजेस होंगे व्हेन यू हैव गिवन द वैल्यू ऑफ वेरिएबल नम. तो फर्स्ट टाइम आपकी नम की वैल्यू 6 होगी जब आप कह रहे हो व्हाइल नम ग्रेटर देन 0, इट इज ट्रू. एक्शन क्या होगा, एफ विल बी नम इंटू एफ. तो नम इज 6 और एफ की वैल्यू अभी 1 थी तो 6 इंटू 1 डिस्प्लेस सॉरी एफ की वैल्यू 6 हो जाएगी. अगले स्टेप में नम की वैल्यू -1 होगी, 5 हो जाएगी और आपके पास एफ की नई वैल्यू क्या हो जाएगी, नम इंटू एफ दैट इज 5 इंटू 6 यानी 30. नेक्स्ट स्टेप एफ की वैल्यू नम की वैल्यू 4 हो जाएगी और आपकी एफ की वैल्यू कितनी हो जाएगी, नम यानी 4 इंटू एफ यानी 30, दैट मेक्स इट 120. Then your num becomes 3 and what about your final f, it becomes num that is 3 into 120 yani 360. Then it is 2, then it will be num yani 2, then the value of f is 360, that makes it 720. Then hua 1, it is greater than 0, condition abhi bhi true hai. What it does, it makes it 1 into 720 yani 720. Iske baad num barabar num minus 1 se aapke num ki value 0 ho jayegi. Jab num ki value 0 ho jayegi to ye kya karega, loop ko terminate karega aur jo final value f ki hai wo display karega. This final value of f is actually the factorial of 6. So thank you students for being with me aur I hope aapko ye questions ये सॉल्यूशन समझ में आए होंगे, ड्राई रन समझ में आया होगा और मैं बहुत जल्दी अपना अगला वीडियो लेकर आऊंगी जिसमें रिवर्स ऑफ अ नंबर, परफेक्ट नंबर, प्राइम नंबर, आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर, मैं इनको व्हाइल और फॉर दोनों लूप से करके दिखाऊंगी. अगर आपकी डिमांड होगी तो मैं ये सारे क्वेश्चंस जावा में भी कैसे किए जाते हैं इनके साथ आऊंगी. सो वंस अगेन थैंक यू क्लास, थैंक यू स्टूडेंट्स, थैंक यू फॉर बींग विद मी. आई होप you will learn and you will understand the basic working of looping, whether it is entry control or the exit control. Thank you. Good luck.